बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम हाउ आर यू ऑल आई होप यू विल बी ऑल फाइन सो नाउ वी आर गोइंग टू डू आवर इंग्लिश तो इसकी रीडिंग कर लेते हैं कल हमने इसके वर्ड्स मीनिंग कर लिए थे रीडिंग है फाइजा लुक्ड आउट ऑफ द बेडरूम विंडो अनदर कार वाज स्टक इन द रोड ड्राइवर अहेड एन ओल्डर मैन वाज चेंजिंग वन ऑफ द फ्रंट व्हील्स फाइजा वॉच एज द मैन वॉक्ड इन द ब्लेजिंग सनशाइन अ वुमन एंड टू चिल्ड्रन वर सिटिंग बिसाइड द रोड Under a tree sheltering from the sun, Faiza switched on her computer. She opened her calendar and began making notes on a sheet of paper. So many accidents in just 2 weeks, said Faiza to herself. Sometimes must be done. The road is too dangerous for the children of the kindergarten next door. Faiza जो है वो कंप्यूटर पर काम कर रही है और उसने देखा कि बाइल अगेन एक ड्राइवर ओल्ड मैन है वो अपनी गाड़ी के जो फ्रंट व्हील है उनको चेंज कर रहा है और उसको उससे लग रहा है कि कुछ आदमी भी वहाँ से मैन भी वर्क कर रहे हैं उसको लगता है कि अब अगेन अल्लाह ना करे कोई एक्सीडेंट होने वाला है उसने अपना कंप्यूटर बंद ओपन किया और वहाँ पे उसने देखना शुरू किया कि क्या हो रहा है ये देखते हैं आगे पेज नंबर 34 पे आ जाएं Faiza looked out of the window again. The man had fixed the wheel and were wiping their hands on some old rag. The woman and children were inside the car. Soon the car drove away. The big pothole in the road, like a gaping mouth, waited darkly up its back victim. Faiza returned to her computer and wrote her letter. A week went by. 3 weeks went by. Faiza waited every day for a reply to her letter. No reply came. Every day, Faiza made a new entry in her accident log. Auto struck. Cyclist falls into the gutter. Man injured. Baskets fall into a road. Lorry has a puncture. That's enough, said Faiza to herself. I am not waiting a moment again longer. उसके बाद क्या होता है Faiza again अपनी विंडो से देखती है उसको लगता है कि अगेन ना अल्लाह ना करे कोई एक्सीडेंट होने लगा और वहाँ पे वो फिर गाड़ी चला के चले जाते हैं लेकिन क्या है कि उस Faiza की रोड बहुत ही ख़राब है वहाँ पे आए दिन कोई ना कोई एक्सीडेंट होता है वो अपना लेटर भेजती है उनको जो होते हैं जो रोड ठीक करने वाले तो लेकिन वो कुछ ना कुछ वो उसकी एक्सीडेंट होते रहते हैं कोई ऑटो स्टक हो जाता है कोई साइकिलिस्ट गिरता है तो कोई बास्केट गिर जाती है कुछ ने लॉरी होती है बस कभी वो पंचर हो लेकिन कोई भी उसकी बात को नहीं सुनता Faiza found a basket and filled it with the soil from her garden. She packed some compost into a bag. She carefully dug out a few small flowering shrubs and put them in a bag. She filled an old watering can with water. Then she found 3 long lengths of wood and some board pins. She placed the item near the front of the door back in her room. Faiza found 3 large sheets of card. She began to write and draw on them. And in the evening, Faiza collected all the things and took them out on the side of the road. She fixed the sheet card to the piece of the wood. She propped them up with the stone at each end of the road. The sign said road closed. उसके बाद क्या हुआ कि फ़ायज़ा ने जाके किया कि उसने लिया अपनी गार्डन में गई वहाँ पे उसने जाके कुछ अपने बैग में डाल लिए पौधे डाल लिए कुछ ऐसे कर कुर के चीज़ें डाली और उसने फिर एक कार्ड लिया और कार्ड पे जाके लिख दिया रोड क्लोज अपनी रोड के बाहर उसने जाके लगा दी फ़ायज़ा वेंट बैक टू द बिग पैथोल एंड एड द बास्केट सॉइल इन टू द इट शी एडिड द कंपोस्ट एंड मिक्स इट ऑल टूगेदर शी प्लांटेड द श्रब्स एंड वाटर देम सो शी देन पुश्ड द थर्ड पीस ऑफ द वाटर इन टू Put in the soil and pinned the last sheet into a card on the weather clock. Faiza removed the road closed sign and went home. She looked out of the window. There was no pothole in the road. In this place was a lovely little garden. Soon a large crowd gathered. People stopped to look. These children from the kindergarten stopped when traffic passed by. Driver smiled and slowly down the road. They broke carefully in the garden. The next morning, a man with a camera arrived. She took lots of photos. Faiza pothole garden hardly a photo picture. उसके बाद क्या हुआ? कि फ़ायज़ा ने वहाँ जाके छोटा सा गार्डन से बना दी वो इतना प्यारा सा बन गया कि सभी लोग उसको आके देखते थे तो नेक्स्ट पे क्या हुआ कैमरामैन भी आया उसने भी आके तस्वीरें ली उसके बाद क्या हुआ कि पिक्चर अपीयर्ड इन द न्यूज़पेपर द चीफ ऑफ द पुलिस अराइव्ड टू लुक इवन अ मेयर कम फ़ायज़ा लिटिल गार्डन वाज मूव्ड टू अ साइड ऑफ द रोड द पैथोल वाज फाइनली फिल्ड एंड द शाइनी न्यू सरफेस वाज पुट ऑन द रोड द गार्डन टुडे इज कॉल्ड फ़ायज़ाज़ गार्डन एंड इट्स फुल ऑफ लवली फ्लावरिंग उसके बाद क्या हुआ कि उस लोग जब उसको देखने आ रहे उसके गार्डन को उसके गार्डन की जैसे चीफ ऑफ जो पुलिस थे वो वहाँ पे आए मेयर भी वहाँ पे आए उससे क्या हुआ कि एक तो फ़ायज़ा गार्डन बहुत अच्छा बन गया लोगों ने उसको तारीफ भी की और उसकी बहाने उसकी रोड भी ठीक हो ये उसने एक छोटी सी कोशिश की कि उसकी रोड कैसे ठीक की जाए तो हमें भी ये देखना चाहिए कि हमारे लिए क्या गलत हो रहा है हमें उसके अगेंस्ट स्टेप लेना चाहिए तो ये हमारे लिए भी अच्छा रहेगा हमारी सोसाइटी के लिए भी सो स्टे होम स्टे सेफ अल्लाह हाफ़िज़